मानसून का कहर पूरे देश में अब भी जारी है। कहीं बाढ़ के हालात बन रहे हैं तो कहीं आम जनजीवन अस्त व्यस्त हुआ पड़ा है। बता दें कि पश्चिम बंगाल के कोलकाता में बीती रात से ही भारी बारिश हो रही है। निचले इलाकों में भी भारी बारिश के चलते पानी जमा हो गया है, जिसके चलते ट्रैफिक भी प्रभावित हुआ है। तो वहीं हिमाचल प्रदेश के पालमपुर में बादल फटा है। वहीं कांगड़ा जिले में लगातार मूसलाधार बारिश हो रही है, जिसकी वजह से हाई अलर्ट लगा दिया गया है। तमिलनाडु में भारी बारिश का प्रकोप जारी है। चेन्नई और वेल्लूर में बीती रात से ही भारी बारिश हो रही है। लगातार बारिश होने से जनजीवन पूरी तरह अस्त व्यस्त हो चुका है और सड़कें पानी में डूब गई हैं। वहीं बात करें राजस्थान की, तो वहां भी भारी बारिश और बाढ़ के प्रकोप से जूझ रहे हैं लोग। राजस्थान की काली सिंधी नदी उफान पर है। काली सिंधी नदी के आसपास के इलाके पूरी तरह से पानी में डूबे हुए हैं। अगर खबरों की मानी जाए तो लगभग आधे देश का आम जनजीवन भारी बारिश की वजह से अस्त व्यस्त हो गया है। देश दुनिया की ताजा तरीन खबरों से जुड़ने के लिए सब्सक्राइब करें हमारा चैनल, दबाएं इस बेल आइकन को और वीडियो पसंद आने पर लाइक, शेयर और कमेंट जरूर करें।